डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या आशीर्वादाने कृपेने बाबासाहेब आंबेडकरांची चळवळ मजबूत करण्याचा आमचा ध्यास आहे बाबासाहेब आंबेडकरांनी भूमिका मांडल्या होत्या त्या पद्धतीनं गरिबांना न्याय मिळून देण्यासाठी संघर्ष करा अशा पद्धतीचं आव्हान होतं आणि त्याप्रमाणे त्यांच्या काळापासून आपण रिपब्लिकन पक्षापर्यंत आपलं काम अव्यातपणे सुरू आहे आणि त्यामुळंच आपणाला बाबासाहेबांच्या आशीर्वादामुळं जे कार्यकर्ते माझ्या पाठीत उभे आहेत त्यांच्या ता ताकदीमुळं मला अशा पद्धती संधी मिळालेली आहे मला सामाजिक न्याय आणि अधिकार मंत्रालयात जमिनी सवला दिलेली आहे त्याबद्दल नरेंद्र मोदींचा आभार व्यक्त करतो आणि महाराष्ट्रातल्याच नव्हे तर साऱ्या देशातल्या तमाम जाती धर्माच्या लोकांना एकत्रित आणू बाबासाहेब आंबेडकरांच्या संविधानातला उभा करण्यासाठी माझा सत्यानं प्रयत्न राहणार आहे आणि आज मी चैतभूमीला इथं येऊन बाबासाहेब आंबेडकरांचा आशीर्वाद घेतलेला आहे आणि मला बाबासाहेब आंबेडकरांच्या माध्यमातून या सर्व माझं बळ मिळालेलं आहे आणि त्यामुळं माझं हे काम सातत्यानं पुढं चालू राहणार आहे आणि बाबासाहेब आंबेडकर नसते तर आम्हाला कुणी विचारलं नसतं बाबासाहेब आंबेडकर हीच आमची शक्ती आहे हीच आमची भक्ती आहे हेच आमचं बळ आहे आणि त्यामुळं आज मी त्या चैत्यभूमीला अभिवादन केलेलं आहे जो है ये पहली बार मैंने ममारी है तीसरी बार नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बने हैं और मुझे भी उसमें मौका मिला है जो हमारी एनडीए सरकार है एनडीए सरकार में रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया एक पार्टनर है और रिपब्लिकन पार्टी का पूरा सहयोग एनडीए को पूरे देश भर में मिला है महाराष्ट्र में भी ये मिला है महाराष्ट्र में जरूर कुछ कम सीटें आई है लेकिन लोकतंत्र में जो भी मतलब वो लोगों की भावना होती है उसको हम स्वीकारते हैं और कुछ कारणों के कारण मतलब हमें सीटें कम मिली संविधान बदलेगा संविधान बदलेगा इसी तरह की चर्चा की गई और इसीलिए हमें मतलब यहाँ मतलब जितनी सफलता मिली जाए उतनी नहीं मिली है लेकिन नरेंद्र मोदी जी की सरकार बहुमत की सरकार है एन की सरकार है दो में भी इंडिया की सरकार थी जब बीजेपी को पूरा बहुमत था 2019 में भी मतलब एन की सरकार थी जब बीजेपी को पूरा बहुमत था और अभी बीजेपी का जरूर कुछ अल्पमत में है लेकिन एन को क्लियर बहुमत है और मोदी जी की सरकार बनी है और ये पाँच साल तक चलती रहेगी सर महाराष्ट्र में ने किया है जिसमें एक पेपर का आर्टिकल है जिसमें ये कहा गया है कि, कि किस तरीके से मोबाइल के जरिए ईवीएम को अनलॉक किया जा सकता है इसके उसमें आर्टिकल है और उसके ऊपर ट्वीट करते हुए राहुल गांधी ने कहा है कि ये बहुत बड़ा स्कैंडल है और जो है कहीं ना कहीं एक ईवीएम के जरिए हैक करने की कोशिश की गई है राहुल गांधी ने ऐसा ट्वीट किया मुझे लगता है कि अगर ईवीएम को अगर हैक किया होगा तो राहुल गांधी के लोगों ने किया होगा तो मुझे लगता है कि उनको तो मतलब इतनी कम सीटें पूरा मीडिया ने दिखा रहा था लेकिन उनको जो ज़्यादा सीटें मिली हैं इसका मतलब इन लोगों ने कुछ गड़बड़ी की है अगर हम बहुत ज़्यादा सीटें हमको मिलती थी तो लेकिन ऐसा ईवीएम मशीन राहुल गांधी के लोगों ने लाई है ये कोई मोदी साहब ने नहीं लाई है कांग्रेस के सरकार के कार्यकाल में ईवीएम मशीन आई है ये मशीन जो किसी ने दिखाया होगा ऐसा अनलॉक हो सकता है लेकिन उनके पास में मशीन तो पहुंचनी चाहिए मशीन तो पुलिस के कंट्रोल में होती है और मशीन की पूरी सुरक्षा की जाती है वहाँ कोई पॉलिटिक्स का विषय आता नहीं है तो बार बार इसी तरह के सवाल उठाते हैं और इसी तरह मतलब जब हमारी सरकार बनी है तो ये मशीन ऐसी ट्रैक क्लैक क्लॉक जाती है तो इसी तरह के कुछ उदाहरण हो गए भी लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि भाई हर मशीन ऐसी हो सकती है हर मशीन की हाथ में जाएगी नहीं है इसी ने प्रयोग किया होगा कि भाई अगर कोई बटन दबाएगी तो मतलब कमल को होट जाता है दूसरा बटन दबाएगा तो पंजा को होट जाता है ऐसा भी कुछ जो उदाहरण है ये भी कुछ लोगों ने दिखाए हैं लेकिन ई मशीन के बारे में इलेक्शन कमीशन की ठोस भूमिका है कि भाई ई मशीन के माध्यम से ही आगे चुनाव होगा अगर सब लोग तय करते हैं कि हमको पे, बैलेट पेपर चाहिए तो उसके लिए भी हमारी तैयारी है तो बैलेट पेपर पर चुनाव होगा तो हमको और भी ज़्यादा वोट मिलेगा तो लोकतंत्र में ठीक है आ, इंडिया आघाड़ी ने भारी कोशिश करने के बाद भी लोगों को ब्लैकमेल करने के बाद भी समाज में फूट डालने की भूमिका रखने के बाद भी हमारी सरकार आई है और हमारे पास क्लियर मेजोरिटी है और मैं सवाल पूछना चाहता हूँ राहुल गांधी जी को कि उनके पिताजी राजीव गांधी जी इंदिरा गांधी जी की हत्या के बाद कांग्रेस पार्टी को चार सौ सीटें मिली थी और मनमोहन सिंह की सरकार जो थी कांग्रेस पार्टी को इतनी ज़्यादा सीटें नहीं थी उसके बावजूद भी वहाँ यूपी की सरकार दस साल तक चली थी तब हम लोगों ने कोई सवाल नहीं उठाया था कि भाई ये सरकार अल्पमत में अल्पमत में है उनके पास क्लियर बहुमत था और इसीलिए दस साल तुम्हारी सरकार चल सकती है तो हमारी पंद्रह बीस साल सरकार चलती रहेगी आगे तो हमारे ज़्यादा सीट चुनकर आए कि जो गलतियाँ कुछ हमारी हुई है कुछ बयानबाजी से कुछ मतलब वोट कम मिले हैं उस पर आत्मपरीक्षण चल रहा है स्टडी चल रहा है और आगे के चुनाव में हमें अच्छी सफलता मिलेगी और हम ये पाँच साल तो सरकार चलाएंगे, लेकिन दो में भी हमारी सरकार इंडिया की सरकार आएगी सर महाराष्ट्र में सभी पार्टियों ने अपनी तैयारी विधानसभा के लिए शुरू कर दी है उद्धव ठाकरे हो मनसे हो कांग्रेस हो महत्वलोड अपडेट रहा